बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मौजूदगी में वाइट हाउस में खतरनाक तरीन फायरिंग की इत्तलात हैं और दावा किया जा रहा है कि हमला आवरों की जानिब से 30 से ज़ायद गोलियां बरसाई गई हैं। व्हाइट हाउस से एक हलाकत की तस्दीक के हवाले से भी दावा है। इस वाक़े से पहले अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से ईरान के मामले के ऊपर गुफ्तगू की, जो बड़ी मानी खेज थी। फायरिंग के वाक़े की तफसीलात से पहले अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के दरमियान जो आखिरी गुफ्तगू हुई, उसमें किन मामलात के ऊपर बात हुई। ईरान अमरीका जंग के दौरान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर फायरिंग का वाक़या इससे पहले भी पेश आ चुका है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से दावा किया जा रहा है कि उन्होंने अपने करीबी रुफ़का को यह बताया कि ईरान मुआहदे पर ज़्यादातर मामलात तय हो चुके हैं और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मेरी टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है। अमरीका और ईरान के दरमियान हतमी मुआहदा वो आखिरी डॉक्यूमेंट था, वो आखिरी जो है वो उनकी मसरूफियत थी जब उन पर यह फायरिंग का वाक़या पेश आया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इससे पहले कहा कि वाशिंगटन और तेहरान एक मुमकिना मुआहदे के बहुत करीब पहुंच चुके हैं। हतमी मुआहदे के लिए दोनों ममालिक के मुज़ाकरातकार बहुत करीब आ गए हैं। हतमी मुआहदा ईरान को एटमी हथियार बनाने से रोकेगा, ये दावा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से किया गया और कहा गया कि अफजोदा यूरेनियम का मामला इत्मीनान बख्श तरीके से हल होगा। जंग शुरू करने या ना करने का फैसला आज कर सकते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर यह लिखा था कि तेहरान के साथ मुआहदा बड़े पैमाने पर तय हो चुका है। मुआहदे के आखिरी पहलू जेर बहस हैं। ईरान डील का ऐलान जल्द मुतवक्को है। सदर ट्रंप ने यह भी कहा कि उन्होंने ईरान और अमन से मुतल्लिक मुफाहमत की यादाश्त से जुड़े तमाम अमूर के हवाले से पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से तफसीली बात की है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान, यूएई के मोहम्मद बिन जैद अल नहान, कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद बिन खलीफा, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान, मिस्र के सदर अब्दुल फताह अल सीसी, ईरान के शाह अब्दुल्ला दोम और बहरीन के शाह हमद बिन ईसा आल खलीफा के साथ एक इंतहाई अच्छी फ़ोन कॉल उन्होंने मुकम्मल की। और ख़ास तौर पर आसिम मुनीर साहब फील्ड मार्शल जो कि इस वक्त ईरान में मौजूद हैं, उनके हवाले से उन्होंने कहा कि उनकी कोशिशों से एक बड़े पैमाने पर मुआहदा तय पाया जो कि अमरीका, ईरान और फ़हरिस्त में शामिल दीगर मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान हतमी शक्ल दिए जाने से मशरूत है। अमरीकी सदर ने अपने पैगाम में यह भी कहा था कि मुआहदे के हतमी पहलुओं और तफसीलात पर उस वक्त तबादला ख्याल किया जा रहा है और जल्द ही इसका बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया जाएगा। उन्होंने यह भी वाज़ेह किया कि मुआहदे के कई दूसरे अनासर के साथ साथ अबनाए हुर्मुज़ को भी बहरी ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। उन्होंने ईरान के मामले में दिलचस्पी लेने पर आसिम मुनीर समेत तमाम रहनुमाओं का शुक्रिया अदा किया, बाकायदा नाम लिया उन्होंने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का। ट्रंप ने मजीद बताया कि उन्होंने एक अलहदा टेलीफोन कॉल में इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से भी गुफ्तगू की है और ईरान की वज़ारत ख़ारजा के तर्जमान इस्माइल बकाई के बकौल जंग के खात्मे के लिए मुफाहमती यादाश्त को हतमी शक्ल देने के मरहले इस वक्त चल रहे हैं। ताहम उनका यह कहना था कि फ़रीक़ैन के दरमियान अब भी इख्तलाफात मौजूद हैं। ईरान ने जौहरी प्रोग्राम की बजाय लुबनान समेत तमाम महाज़ों पर जंग के खात्मे पर मुज़ाकरात की तवज्जो मरकूज़ करने का फ़ैसला किया है और जौहरी प्रोग्राम का तनाज़ा इब्तदाई मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं होगा और 14 दफ़ात पर मुश्तमिल एक फ्रेमवर्क मुआहदे में हरमज़ की अमरीकी नाकाबंदी का खात्मा शामिल होगा। और इसी हवाले से इन अमूर पर बात करने के लिए पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर मौजूद हैं ईरान के अंदर और दूसरे मरहले में वसी तर मुआहदे की तरफ जाने से पहले मज़ीद मोहलत होगी। फिर तीसरे मरहले में मुज़ाकरात के लिए 30 दिन की मोहलत, जिसमें मज़ीद भी तोसी की जा सकती है। और यह कहा गया कि आइंदा 48 घंटे में दुनिया का जो चेहरा है वो बदल जाएगा और इतवार तक इसके ऊपर अमरीकी रद्द अमल जो है वो मुतवक्को है। इस किस्म की खबरें चल रही थी, इस किस्म की बातें आ रही थी कि जब इस हवाले से खबरें सामने आ गईं और
बरतानवी न्यूज़ एजेंसी ने रिपोर्ट किया, जिस वक्त ये चल रहा था कि अमेरिका और ईरान इस वक्त एक मुआहदे की जानिब बढ़ रहे हैं, जिसमें पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर बुनियादी मरकजी किरदार अदा कर रहे हैं। उस वक्त बरतानवी न्यूज़ एजेंसी ने हंगामी तौर पर रिपोर्ट की, जिसकी पहले तस्दीक नहीं हुई। सहाफ़ियों के हवाले से उन्होंने कहा कि व्हाइट हाउस के बाहर 30 गोलियां चलाई गईं और हमलावरों ने फायरिंग की, 30 से ज़ायद गोलियां चलाई गईं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप व्हाइट हाउस में मौजूद थे और फायरिंग के इस वाक़े में किसी के ज़ख्मी होने की इब्तदाई सतह पर पहले इत्तलात नहीं आई और कहा गया कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को सीक्रेट सर्विस ने फौरी तौर पर महफूज मुकाम के ऊपर मुंतकिल कर दिया है। फायरिंग के वक्त अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान से मुतल्लिक इजलास की सदारत कर रहे थे और रूसी मीडिया के मुताबिक व्हाइट हाउस के बाहर गोलियां चलने की दर्जनों आवाज़ें सुनी गईं, जो अब से थोड़ी देर पहले की इत्तलात हैं, जिसमें एक सहाफ़ी ने भी एक वीडियो जारी की। उन्होंने एक ट्वीट भी किया जिसमें उन्होंने ये दावा किया कि अमेरिकी सदर की सरकारी रिहाइशगाह व्हाइट हाउस के बाहर फायरिंग का वाक़या पेश आया है और सीक्रेट सर्विस ने फायरिंग करने वाले एक शख्स को हलाक कर दिया है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक फायरिंग 17 स्ट्रीट और पेंसिल्वेनिया एवेन्यू के करीब हुई। ये फायरिंग ऐसे वक्त की गई जब सदर ट्रंप व्हाइट हाउस में मौजूद थे। ABC न्यूज़ के मुताबिक खातून सहाफ़ी अमेरिका ईरान मुजवज़ा मुआहदे पर लाइव रिपोर्टिंग कर रही थी जिस वक्त ये फायरिंग का वाक़या पेश आया, और जब फायरिंग बढ़ी तो सहाफ़ी भी खौफज़दा हो गई और ख़ुद को महफूज मकाम के ऊपर मुंतकिल करने की कोशिश करती हुई नज़र आई। मैं पहले ये वीडियो भी आपको दिखा देता हूँ। ये वीडियो है जनाब जी, आप देख सकते हैं कि ये लाइव रिपोर्टिंग और ये आप देख सकते हैं कि जब जिस वक्त ये वाक़या हुआ, ये आप देख सकते हैं इस वीडियो के अंदर कि जब ये फायरिंग की आवाज़ आई तो उन्होंने कोशिश की ख़ुद को, मैं दोबारा से ये वीडियो आपके सामने रखता हूँ। ये आप देख सकते हैं कि जनाब वो लाइव रिपोर्टिंग कर रही हैं और इसी दौरान फायरिंग, ये आवाज़ जब आती हैं फायरिंग की आवाज़ें, तो वो ख़ुद को महफूज मकाम के ऊपर मुंतकिल करने की कोशिश करती हैं। आप देख सकते हैं वाज़े तौर पर इस वीडियो के अंदर। और ये वाक़या एक ऐसे वक्त में पेश आया कि जब अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहदे के हवाले से बात की जा रही है। रूसी मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि गोलियां चलाने की दर्जनों आवाज़ें सुनी गई हैं और ये मालूम नहीं हो सका कि फायरिंग क्यों की गई है और ये फायरिंग किसने की है। ताहम कई साफ़ियों का ये कहना है कि व्हाइट हाउस के बाहर 30 गोलियां चलाई गई हैं। फायरिंग के वाक़े के बाद व्हाइट हाउस को फौरी तौर पर लॉकडाउन कर दिया गया है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक स्नाइपर्स को व्हाइट हाउस की छत पर तैनात कर दिया गया है और बाज़ रिपोर्ट्स के मुताबिक सीक्रेट सर्विस के एहलकारों ने नॉर्थ लॉन में जमा होने वाले सहाफ़ियों से कहा है कि वो प्रेस ब्रीफिंग रूम में चले जाएं, जबकि सदर ट्रंप को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। इस मौके पर पाकिस्तानी अफवाज के तर्जमान की जानिब से यह बयान सामने आया कि हतमी मफाहमत की जानिब हौसला अफजा पेशरफ्त सामने आई है। फील्ड मार्शल के दौरा ईरान के दरमियान गुज़श्ता 24 घंटों में तफसीली मुज़ाकरात ईरानी क़यादत के साथ हुए हैं और अमन के लिए सालसी की कोशिशें जो हैं वो जारी हैं। फील्ड मार्शल ने ईरान के सदर से मुलाकात की, ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर से मुलाकात की, ईरानी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात की। ये मुलाकातें मस्बत और तामीरी माहौल के अंदर हुई। इनका मकसद 8 अप्रैल की जंगबंदी के बाद खित्ते में जो पैदा होने वाली कशीदगी थी उसमें कमी और तामीरी रवाबित को फ़रोग़ को यकीनी बनाना है। ईरानी वज़ीर दाखिला से भी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की मुलाकात हुई और ये कहा जा रहा है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो कि इस वक्त तेहरान के दौरे पर हैं, वो ये दौरा मुकम्मल करके शेड्यूल के मुताबिक चीन जाएंगे। और बाद अज़ां फिर ईरानी सरकारी मीडिया ने रिपोर्ट किया कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तेहरान से पाकिस्तान के लिए रवाना हो गए हैं। उसके बाद फिर वो उनका दौरा जो है वो मुतवक्को है चीन का, और इन तमाम तर दौरों का मकसद अमेरिका और ईरान के दरमियान सालसी की राह हमवार करना है। लेकिन जब इस किस्म की ख़बरें चल रही थीं, इस किस्म की ख़बरें आ रही थीं, तो ईरान और अमेरिका जंग के दौरान एक नहीं, पहली दफ़ा नहीं, दूसरी दफ़ा ये वाक़या
جو ہے وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی موجودگی میں اس سے پہلے بھی اس ایونٹ کے اوپر فائرنگ ہو چکی ہے. اس ایونٹ کے اوپر حملہ آوروں کی جانب سے حملہ ہو چکا ہے جہاں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ موجود تھے, اور اب بھی رات گئے اس قسم کی اطلاعات ہیں کہ جناب حملہ ہوا وائٹ ہاؤس پر. کس نے کیا, کیوں کیا, وجوہات سامنے نہیں آئیں, تاہم حملہ آور ایک ہلاکت کی جو ہے وہ تصدیق ہوئی. وائٹ ہاؤس کو لاک ڈاؤن کرنے کی جو ہے تصدیق ہوئی. ریڈ الرٹ ہے اس وقت وائٹ ہاؤس میں, اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے تازہ ترین اطلاعات موصول نہیں ہو رہی کہ وہ اس وقت کہاں پہ ہیں, وہ اس وقت کیا کر رہے ہیں, کیا کسی قسم کا انہیں کوئی نقصان ہوا. اس حوالے سے اپڈیٹس ابھی آنا جو ہیں وہ باقی ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.